तो आज का वीडियो काफी स्पेशल होने वाला है। हमारे पास है जेटसन नैनो का डेवलपर किट, और ये एक किट है जो हार्डवेयर यहाँ पर आप बोल सकते हो मिनी कंप्यूटर है। पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन है, हमें बताने वाले है धवल श्री जी। हाँ, ये वही है जो हमारे ब्लॉग में आपने देखा नहीं होगा, तो जरूर सस्ता फॉरेनर ये अपना बंदा। अगर ब्लॉग नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो ये है धवल श्री, मेरा भाई, एंड ये आईटी इंजीनियर है। तो अभी आपको बताने वाले है कि ये जेटसन नैनो क्या काम कर सकता है, कितना कैपेबल है, क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, कितने की प्राइस है, और सब कुछ डिटेल्स आपको इस वीडियो में पता चलने वाले। वीडियो को पूरा देखिएगा, कोई डिटेल्स मिस ना हो। लेट्स गो। तो यहाँ पर है एनवीडिया का जेटसन नैनो। तो बेसिकली ये होता क्या है हमें बताने वाले जी, बताइए क्या है ये जेटसन नैनो। So I'm basically giving this favor to my brother and let him unbox it. So we are unboxing and ये है अपना बॉक्स। ये बॉक्स में हमें देखने को मिलता है ब्लैक कलर का थैला, जो कि इसमें आपको देखने को मिलता है जेटसन नैनो का बोर्ड। एंड ये है काफी सावधानी पूर्वक यहाँ पर पूरा इंडिकेशन वगैरह दिए है, ध्यान से निकालेंगे वरना थैला फट जाएगा। तो ध्यान से और ध्यान से जी हाँ। तो ये है अपना मेन मदरबोर्ड। तो ये है जेटसन नैनो, पूरा हार्डवेयर यहाँ पर अनबॉक्स कर दिया है। तो हम इसका हैंड ओवर कर देते हैं धवल को, और ये आपको सभी स्पेसिफिकेशंस डिटेल्स बता देगा। सो एज यू कैन सी द ब्लैक पार्ट इज जीपीयू, अंडर दैट वी हैव बेसिकली जीपीयू, दिस इज अ हीट सिंक, एंड ऑन द हीट सिंक यू हैव फैन माउंटिंग पॉइंट्स बिकॉज दिस पार्ट इज गेटिंग लाइक वेरी हॉट due to the graphics processing and video rendering process. And if you see the front portion of this board, as you can see the display port and the HDMI port, 4 USB 3.0 ports with the Ethernet connection, and operating voltage of this board is basically 5 volt and 4 amperes, and the normal charging, or you can say on the normal charger you can use like 5 volt and 2 amps, which is 10 watts. So basically, to use the full performance or potential of the GPU, you have to use 5 volt and 4 ampere voltage, which is like 20 watt. So for that, they have designed a power supply for it, and we have purchased, or any power supply you can purchase. It is not mandatory that you have to purchase like this only, but any 5 volt 4 ampere power supply will be sufficient for this. 5 volt and 2 ampere port is like here, which is micro USB, and 5 volt and 4 ampere port, which is available over here. Our major part is like we have to install the operating system on SD card. Now we have to do that part, and we are going to show the installation process. He will be demonstrating you how to install that operating system using the Windows operating system, and some tools are there. So you have to continue with that. And the SD card you have to use is like this, any class 10 SD card you have to use. With that you have to use the card reader, or any card reader slot, which is the adapter itself. And this doesn't has the inbuilt Wi-Fi, so you have to use the external Wi-Fi adapter. This is basically not working. I don't know whether it is going to be work or not, because I haven't used since 6 months, so I don't know it is working or not, but I have done some jugar kind of thing, and internet is basically working on this board. So any questions? तो ये सब यहाँ पर in details, यहाँ पर physical overview हो गया board का। Yeah, I just forget one thing. It is having like 2 camera slots, like this one and this one. So what are the box content the Jetson Nano carries? So basically we just having like this stand and instruction manual and warranty, which is like very important in this case. The instruction manual is very common. It is not a instruction manual actually, it is basically a warranty card, which is very important because I have done damage to this board and got the replacement for the same. And this is the stand basically, and placed with this, and put the board on this.
don't put your board on any metallic surface because lots of soldering points and the main physical components are there. So you just don't put on any metallic surface. तो box content में आपको Jetson Nano का bed भी देखने को मिलता है. तो कहीं पर यहाँ पर आपको use नहीं करना है, ठीक है? सिर्फ और सिर्फ box के ऊपर रखना है, या फिर आप कोई भी एक wooden के जगह पर भी रख सकते हो. That's the basic core instruction for this. तो जेटसन नैनो का पूरा फिजिकल ओवरव्यू हो गया, इसके बारे में जान भी लिया. तो अभी बात करते हैं इंटरनल स्पेसिफिकेशंस क्या है, क्या है इसके अंदर. सो दिस इज द बोर्ड व्हिच इज वेरी पावरफुल एंड इट इज हैविंग लाइक 4GB ऑफ LPDDR4 रैम. देन सीपीयू इफ यू कंसीडर दैट इज A57 कॉर्टेक्स 1.4 GHz क्लॉक्ड. देन वी हैव द जीपीयू व्हिच इज NVIDIA मैक्सवेल आर्किटेक्चर. And this is having basically 128 CUDA cores. That is very great for AI and machine learning task. तो Raspberry Pi similar board हमें देखने को मिलता है. तो Raspberry Pi and Jetson Nano में क्या difference है? Basically the difference is like it is having onboard GPU and that Raspberry Pi is another kind of board which is not having any kind of GPU onboard and we cannot install any graphics processing unit on it. So basically this is very great for AI and machine learning task. If you see the TensorFlow machine learning framework, then the there is a PyTorch, then we have Keras. Basically Keras and TensorFlow are same. Keras is like engine for the TensorFlow, but that is very technical side. We let's not go deep into that. Major advantage of Raspberry Pi in connectivity section, which is it is having inbuilt Wi-Fi and Bluetooth, so connectivity issues is totally solved. And if you remove this part, you can see two M.2 slot. On that slot, you can put that Wi-Fi card, so you can get that connectivity, but you have to purchase that separately. तो Raspberry Pi में inbuilt Wi-Fi हमें देखने को मिलता है. Yeah. तो Raspberry Pi लेना या Jetson Nano लेना, कौन सा prefer करेंगे? So ये बहुत ही ऐसे अगर अपने interest पे depend है कि आपका work क्या है, अगर AI and machine learning ये सब task है, तो जरूर से this the number one preference should be this. And if you want to do some regular tasks such as watching the videos, surfing on the net, and some kind of programming like Python and all the, it runs Linux basically, it is a programming machine, so you can prefer that Raspberry Pi. Both is having a Linux operating system, but yes, the more preference to that Raspberry Pi on normal task, and graphics intensive task will be on this. Graphical performance agar kisi ko karna hai, machine learning agar related ya artificial intelligence, to Jetson Nano prefer karna. To abhi yahan par pricing ki baat kare to Raspberry Pi and Jetson Nano ki keemat kitni padegi? Raspberry Pi 4GB B4 model jo hai uski price lagbhag 4500 tak aati hai. अगर उसका आप अगर एक्सेसरीज लेंगे तो ऑलमोस्ट 6000 या फिर 6500 तक वो कंप्लीट जाता है. अगर Jetson Nano अगर आप देखोगे इसमें जैसे कि फीचर्स है उसके हिसाब से इसका प्राइस जो है वो 12500 तक जाता है. एक्सेसरीज को ये निकाल के जो प्राइस आता है वो 12500 रुपये. तो एक्सेसरीज के साथ अगर आप लोगे तो मे बी 1000 मोर आप एक्स्ट्रा एक्सपेक्ट कर सकते हो. एंड इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर से प्रोवाइड कर दूंगा. और अभी बात करते हैं इसका परफॉर्मेंस के बारे में. तो इसको अभी कनेक्शन कर देंगे, पूरा पोर्ट्स को यहाँ पर लगा देंगे. एंड जो जो टूल्स हम यहाँ पर सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है. इस वीडियो में आपको कुछ ऐसा यहाँ पर देखने को नहीं मिला, पूरा का पूरा कम्प्लीट ऑल द अप टू डेट इन्फॉर्मेशन इज देयर, सब कुछ देखने को मिलेगा. तो चलिए अभी इसका सेटअप कर देते हैं. तो स्टार्टिंग में आपको लगने वाले टोटल 3 सॉफ्टवेयर टूल्स. तो सबसे पहले बात करते हैं Jetson Nano का ISO ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे डाउनलोड करना है. तो आपको जाना है क्रोम पे, वहां पर टाइप करना है Jetson Nano. तो वहां पर से आपको Jetson सेंटर जाना है एंड वहां पर लिखा रहेगा Jetson फॉर SD कार्ड ISO. तो वो आपको डाउनलोड करना है एंड वो कुछ 6GB का रहेगा, तो उसे डाउनलोड करने में टाइम लग जाएगा. तब तक दूसरा सॉफ्टवेयर है Balena Etchers. तो ये आपका जो है वो SD कार्ड का ISO फाइल रीड करने के लिए काम आएगा, जो कि एक माउंट कर देगा इंस्टॉलेशन पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम का. एंड मेन पार्ट यहाँ पर आएगा
एसडी कार्ड फॉर्मेटर का, जो कि आपका कार्ड फॉर्मेट कर देगा। तो ठीक है, ये तीन सॉफ्टवेयर्स इंपॉर्टेंट है। चलो हाँ, ये देखिए ये ऐसे फॉर्मेट का ऑप्शन आएगा, लेकिन आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली ये वैलिडेशन जो है वो होने देना है आफ्टर द फ्लैशिंग, ये वैलिडेशन जो है वो चलने देना है, कुछ करना नहीं है, फॉर्मेट डिस्क वगैरह पे क्लिक। सो नेक्स्ट थिंग यू हैव टू सेट अप इज द वोल्टेज रिक्वायरमेंट, लेट इट बी डिफॉल्ट। वी हैव 5 वैट ऑप्शन, बट मैक्सन इज लाइक डिफॉल्ट वर्जन, और यू कैन से द डिफॉल्ट सेटिंग्स, because when you connect the 5 volt and 4 ampere adapter which becomes the 20 watts, so let it be default and continue. It is restarted and here you can see the login screen, just login with your password you set on the initial setup and sign in, just hit the enter. That logo looks awesome, right? Just check the temperature of the GPU. And voila, we have the Jetson Nano running on the your desktop, or you can say the monitor. For quite weird reason, the Wi-Fi adapter is not working. So I have done the hack. I connected my mobile, and it is on Wi-Fi. So tethering is on, and same connection is given to the USB. So let's see the internet is working or not. So as you can see, the page is opened. And let's search some YouTube, play the video, let's play Tom and Jerry. Which is full HD 1080p hashtag 1080p मोड में यहाँ पर आपको GPU भी मिलता है, CPU भी मिलता है, तो इसकी वजह से 1080p projection जो है वो अच्छे से कर सकते हैं। Not just 1080p, we can play the 4K videos. चलिए 4K भी play करते हैं अभी। तो जेटसन नैनो की जो पावर है वो अब देख लेंगे 4K क्वालिटी की वीडियो कैसे प्ले होती है 60 FPS वो भी। तो नेट कनेक्शन जैसा है वैसा यहाँ पर वीडियो प्लेबैक होगा, उसमें मदरबोर्ड का कोई इशू नहीं, जेटसन नैनो का कोई इशू नहीं। So right now we are playing at 2K and again the internet connection is down. So it's working very fine. So आप देख सकते कितनी clarity है। 2K quality, net lag मार रहा है या फिर Jetson Nano? Jetson Nano. क्योंकि आधा तो video load हो चुका है नीचे। I think it's a Jetson Nano because cooling भी नहीं है। ये देखो ये तब गया पूरा। Cooling जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। बोर्ड पर आपको कोई कूलिंग का एग्जॉस्ट फैन वगैरह देखने को नहीं मिलता, कूलिंग फैन, तो इसकी वजह से वो गर्म हो जाता है, एंड कभी कभी ज्यादा गर्म होने के चलते सिस्टम पूरा डाउन पूरा बंद पड़ जाता है। तो जी हाँ, 4K वीडियो प्लेबैक कर सकते हैं, लेकिन कूलिंग भी अगर आप इसे एसी एनवायरनमेंट में रखोगे ना तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं देगा। अभी फिलहाल बहुत गर्म हो चुका है, हाथ भी नहीं रख सकते, क्या आप ट्राई करेंगे? जरूर जरूर जी हाँ, यहाँ पर गर्म हो चुका है, हमारे यहाँ पर आर्थिंग भी नहीं है, शॉक भी मार रहा है, तो ये बहुत अलग इसकी काम था। सो हम फिलहाल तो बंद कर देते हैं, नहीं तो सिस्टम ही बंद हो जाएगा। यहाँ पे आप ढेर सारी ब्राउजिंग कर सकते हैं, जो चाहिए वो, और इट्स अ मिनी कंप्यूटर, यू कैन डू एनीथिंग। बस एक आपको फैन माउंट करना होगा ऊपर यहाँ पे, और इसका कनेक्शन भी यही कहीं पे देना होगा, वो मैंने अभी देखा नहीं है इसके जम्पर्स कैसे काम कर रहे हैं, लेकिन फैन के लिए भी इसको एक इनपुट है। चलिए, आपको एक ऑपरेटिंग सिस्टम जरूर से देखने को मिल जाएगा, एक छोटे से मदरबोर्ड में, और एक बजट मदरबोर्ड कंप्यूटर आप बोल सकते हो, ज्यादा कुछ खर्चा आने वाला नहीं, इवन हार्डली बोलो तो 12 से 15 हज़ार तक में आपको एक सफिशिएंट कंप्यूटर मिल जाएगा, और वो भी डीप लर्निंग और AI कैपेबल। हाँ, जेटसन है ना, वो कैपेबिलिटी है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम को पूरा मैनेज कर सकता है, हैंडल कर सकता है। और आप अगर वेबसाइट ब्राउज करेंगे यहाँ पे तो आप देख सकते हैं जेटसन नैनो एक सर्टिफिकेशन कोर्स भी प्रोवाइड करता है। अगर आप गेट सर्टिफाइड करके अपना अकाउंट लॉगिन करोगे तो उस कोर्स के लिए आप एनरोल भी कर सकते हो। काफी बढ़िया है। Yes, it is. तो अगर आपको जेटसन नैनो खरीदना होगा तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, जरूर से हमें भी थोड़ी सहायता मिल जाएगी एंड आपको भी कुछ नया सीखने का मौका मिलेगा। या वन मोर थिंग, इफ यू वॉन्ट to see like this kind of videos, like interactive videos, then please do comment on this series,
एंड वी होप यू लाइक्ड इट। जरूर से, हम यहाँ पर और भी ऐसे वीडियोस लाते रहेंगे आपको, एक नए नए टेक्नोलॉजी से इन्वेंशन, एंड हम दोनों तो साथ में ऐसे बातचीत करते रहेंगे। आपको अगर पसंद आता है तो जरूर से आप भी कमेंट में बताना एंड लाइक दिस वीडियो। तो ये था पूरा जेटसन नैनो डेवलपर किट का सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन, सभी के सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है, किट से लेके पूरा सॉफ्टवेयर टूल्स तक। तो इस वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया। पसंद आया जरूर लाइक बटन पर क्लिक कीजिए। अगर आपको कोई सवाल हो तो प्लीज कमेंट डाउन बिलो, मैं सारे सवाल के जवाब देता हूँ। एंड डू शेयर दिस वीडियो, सब्सक्राइब टू चैनल, सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, फुकट का माल है, 5000 तक जाना है, हिट द बेल आइकन, बाय। तो ये है जेटसन नैनो, पूरा अनबॉक्स हो गया है, तो इसका डिस्क्रिप्शन देने वाला है धवल, तो हम इसके हाथ में दे देते हैं। तो मैं इसको हैंड ओवर करता हूं। हाँ, तो हाथ में दे। ओह शिट। तो ये है जेटसन नैनो। तो रसबेरी पाई एक ऐसे ही बोर्ड है, तो इसमें यार इसमें इसमें